हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई एम हाफिजुल मियां, न्यू वीडियो अपडेट। तो गाइस, मैंने फ्लिपकार्ट से सॉक्स ऑर्डर किया तो फ़िलहाल सॉक्स आ चुका है। तो गाइस, मैंने 24 मतलब 2 दर्जन सॉक्स ऑर्डर किया हूँ। तो ऐसा भी होता है गाइस, जो ऑर्डर करो कुछ और तो आ जाता है कुछ और, तो इसलिए वीडियो बनाना ज़रूरी है। पूरी वीडियो में ये पता चल जाएगा। मैंने फ्लिपकार्ट से 24 मतलब 2 दर्जन ऑर्डर किया था। फ़िलहाल 1 दर्जन आया है। फ्लिपकार्ट में दिखाता है कुछ और भेजता है कुछ और। तो गाइस आप यहाँ पे देख सकते हो 24 है, मतलब 2 दर्जन है, पर भेजा है सिर्फ 1 दर्जन। इसीलिए गाइस वीडियो बनाना ज़रूरी है। दिखाता है कुछ और, भेजता है कुछ और। बैठ